बॉलिवड एक्ट्रोस मलाइका अरोडा का नया शोव मूविंग विद्ध मलाइका काफी सुर्ख्यों में है हाली में शो में कॉमेडियन भारती सिंग पहुची और उन्होंने कई खुलासे किये इस दोरान भारती ने बताया कि कैसे जब उन्होंने हर्षे से शादी की तो लोगों ने उन्हें ट्रोल किया ये सब याद कर कॉमेडियन इमशनल हो गई रोती हुई भारती को मलाइका ने संभाला ट्रोलिंग के मुद्धे बात करते हुए भारती कहती है मुझे सिर्फ बाहर वालों नहीं बल्कि अपनों ने भी खूब ट्रोल किया मुझे कई बार कहा जाता था कि बसकर लड़किया इतना नहीं खाती आगे चल कर क्या करेगी तेरी शादी नहीं होगी और ये सब सुनकर मैं सूचती थी कि मेरे खाने से मेरी शादी का क्या कनेक्शन वही भारती ने उस वक्त को भी याद किया जब उनकी हर्ष के साथ शादी हुई थी और लोगों ने उन्हें ट्रोल किया भारती कहती है कि जब मैंने हर्ष के साथ शादी करने का फैसला किया और इसका एलान किया था तो मुझे और हर्ष को काफी ट्रोल किया गया था जब मैंने अपने रोके की पहली तस्वीर शेयर की थी तो उस पर कमेंट थे यह हाथी और चीटी की जोडी किसी ने मुझे से कहा कि हर्ष बहुत पतला है तो कोई कहता है कि अब फटे की गया थू यह बाते कहते हुए भारती रोने लगी और मलायका ने उनी चुप करवाया आगे बारती कहती है कि कोई कैसे किसी को इतना ट्रोल कर सकता है एक ने लिखा था कि बच्चे के साथ शादी कर ली किसी ने लिखा था मा और बेटा तो भही एक ने लिखा था बकरा और भैस एक साथ भारती ने आगे बताया कि हर्ष को कैसे निशाने पर लिया गया भारती कहती है कि मुझे और हर्ष को सिर्फ वजन ही नहीं बाकर चीजों पर भी ट्रोल किया गया कहा जाता था कि हर्शी ने सिर्फ पैसों के लिए भारती से शादी की है किसी ने कहा तक वो अंदा है क्या जो भारती से शादी की यही नहीं भारती ने मलाइका पर भद्धे कमेंट करने वालों और ट्रोल्स को करारा जवाब दिया मुविंग इन विद मलाइका के प्रोमो के शुरुआत में भारते सिंग मलाइका से कहती है कि शुक होना चाहिए जिसमें ट्रोल किया वो सामने बैठा होना चाहिए ताकि उसकी सामने बजा सके इतना सुनते ही मलाइका अपना फोन उठाती है और एक यूजर का कमेंट पढ़ती है जो एक्ट्रस के लिए था कमेंट में लिखा था है सुम्र में भी कैसे कपड़े पहने हुए है ये सुनते ही भारते सिंग भड़क गई और कहती है क्या तुम इसके बाप लगते हो क्या वो जो मर्जी पहनी उसकी बॉड़ी है नारी से जुड़ी more updates के लिए हमारे इंस्टाग्राम को फॉलो पेस्बुक को लाइक और यूट्यूब चानल सब्सक्राइब करना ना भूले